वेलकम बैक टू किड्स किचन। पेरेंट्स, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक पर वीडियो बना रही हूँ। तो आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी हिकअप्स इन न्यूबॉर्न बेबीज़। न्यूबॉर्न बेबीज़ में हिकअप्स क्यों होते हैं, क्या रीज़न है एंड उसके कॉजेज़ क्या हैं एंड हम उसे कैसे ट्रीट कर सकते हैं। बहुत मुश्किल नहीं है, डिफ़िकल्ट नहीं है, बट इसे समझना बहुत इम्पॉर्टेंट है। न्यूबॉर्न बेबीज़ के पेरेंट्स थोड़ा सा पैनिक करने लग जाते हैं, लेकिन इस वीडियो को देखने के बाद आपकी काफ़ी हेल्प होगी, तो आप ये पूरी वीडियो ज़रूर देखिए। मैं आपके साथ कॉजेज़ एंड टिप्स फॉर रिलीफ, मतलब ऐसे टिप्स शेयर करूँगी जिससे आपके बेबीज़ को रिलीफ मिलेगा, हिकअप्स से जल्दी रिलीफ मिलेगा। तो अब मैं वीडियो स्टार्ट करते हुए आपके साथ पहले डिस्कस करूंगी कॉजेज़ ऑफ हिकअप्स। न्यूबॉर्न बेबीज़ में हिकअप्स क्यों होते हैं, उसका मेन रीज़न कॉज क्या है, पहले वो डिस्कस करेंगे और उसके बाद हम डिस्कस करेंगे रीज़न्स टू गेट रेड, मतलब हिकअप्स कम करने का तरीका। और ये सब शेयर करते हुए इसके बाद मैं आपके साथ शेयर करूंगी टिप्स एंड ट्रिक्स, मतलब हम हिकअप्स कम कैसे कर सकते हैं न्यूबॉर्न बेबीज़ में। तो अब मैं अपने पहले क्वेश्चन के साथ स्टार्ट कर रही हूँ कि वाई डू बेबीज़ गेट हिकअप्स। बेबीज़ में हिकअप्स क्यों होते हैं, इसका रीज़न मैं आपको बताती हूँ। हिकअप्स इन न्यूबॉर्न इज़ अ साइन दैट दे नीड to be seated upright and feeding needs to be stopped or slower down। इसका मतलब है जब फीड कर रहे होते हैं और अचानक से उन्हें हिकअप स्टार्ट हो जाएं, तो आपको फीडिंग स्लो करके, फीडिंग बंद करके उन्हें अपराइट, मतलब सीधी पोजीशन में थोड़ा सा अपना सपोर्ट देकर, आर्म का सपोर्ट देकर उसे बिठाना है एंड उसके बैक पर थोड़ा थोड़ा लाइटली टैप करना है। नेक्स्ट रीज़न है न्यूबॉर्न बेबीज़ हिकअप्स आर मोस्टली कॉज्ड बाय बेबी ओवरफीडिंग, eating too quickly, or swallowing lot of air. Some experts believe baby hiccups can be the result of food and acid rising up from stomach when they are full. तो इसका मतलब है अगर बेबी ओवर फीड कर रहा है या फिर बहुत ही क्विकली उसने फीड किया है या फिर स्वॉलो, मतलब एयर स्वॉलो कर ली है फीडिंग के टाइम पर, वो एक बहुत इम्पॉर्टेंट रीज़न है, कॉज है हिकअप्स का न्यूबॉर्न बेबीज़ में। क्योंकि न्यूबॉर्न बेबीज़ को नहीं पता वो कितना फीड कर सकते हैं, तो वो कभी कभी ओवर फीड भी कर लेते हैं या फिर बहुत जल्दी जल्दी फीड करते हैं, जिससे एयर स्टमक में ट्रैप हो जाती है और वो रीज़न बन जाती है हिकअप्स का। और अभी तक हमने डिस्कस कर लिए हैं मेन कॉजेज़ न्यूबॉर्न बेबीज़ में हिकअप्स के लिए। तो अब मैं आपके साथ डिस्कस करने वाली हूँ हाउ टू गेट रिड ऑफ बेबी हिकअप्स। बेबीज़ में हम हिकअप्स को कैसे कम कर सकते हैं, वो मैं आपके साथ अब डिस्कस करने वाली हूँ। और सबसे पहले और सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट है बर्पिंग। बर्पिंग इज़ द बेस्ट सॉल्यूशन। प्रिवेंट हिकअप्स बाय फीडिंग बेबी स्लोली एंड टेकिंग ब्रेक्स फॉर बर्पिंग। आप बेबी को फीड करवाते टाइम बीच बीच में बर्प करवाते रहिए बेबी को। लाइक आप 20 मिनट्स बेबी को कॉन्टीन्यूस फीड करवाते हैं, तो आफ्टर 10 मिनट्स आप बीच में ब्रेक लीजिए 2 to 3 सेकेंड्स का एंड बेबी को बर्प करवाइए। दैट इज़ द बेस्ट सॉल्यूशन हिकअप्स से बचने का। सबसे मेन सॉल्यूशन बर्पिंग ही है, और उसके अलावा मैं आपके साथ टिप्स एंड ट्रिक्स जो शेयर कर रही हूँ वो है, उसमें भी सबसे पहला पॉइंट तो बर्पिंग ही है, क्योंकि वो मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट है। बर्प योर बेबी। जेंटली बर्प योर बेबी ड्यूरिंग एंड आफ्टर फीडिंग्स टू रिलीज ट्रैप्ड एयर। ड्यूरिंग फीडिंग मतलब आप बीच में थोड़ा सा ब्रेक लेके उसे बर्प कराएं एंड आफ्टर कंप्लीटिंग द फीडिंग आप उसे फिर से बर्प करवाइए, तो बेबी को बिल्कुल भी हिकअप्स नहीं होंगे। एंड नेक्स्ट पॉइंट है चेंज फीडिंग पोजीशंस। ट्राई फीडिंग योर बेबी इन अपराइट पोजीशन टू रिड्यूस द चांसेस ऑफ swallowing एयर। मतलब आप बेबी को स्लाइटली थोड़ा सा ऊपर अपराइट रखिए फीड करवाते टाइम, ताकि वो एयर स्वॉलो ना कर पाए, और एयर स्वॉलो नहीं होगी तो हिकअप्स नहीं होंगे।
एंड मेरा थर्ड पॉइंट है पॉज एंड फीड स्लोली. टेक ब्रेक्स ड्यूरिंग फीडिंग टू अलाउ योर बेबी टू swallow प्रॉपरली एंड प्रिवेंट गल्पिंग. ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट रीज़न है कि आप स्लोली बच्चे को फीड कराएं एंड बीच में थोड़ा थोड़ा ब्रेक ले सकते हैं. नेक्स्ट पॉइंट है कंफर्ट एंड रीअश्योर. होल्ड योर बेबी क्लोज एंड कामली रीअश्योर देम. हिकअप्स यूजुअली गो अवे ऑन देयर ओन. मतलब आप बच्चों को प्रॉपरली रीअश्योर करें, उन्हें बिल्कुल कंफर्ट जोन में रखें, अपने पास रखें और हिकअप्स खुद से ही चले जाते हैं, क्योंकि इतने छोटे बच्चे को आपका कंफर्ट, आपका टच वही बहुत इम्पॉर्टेंट है उनके लिए. आप बच्चे को अपने साथ लगा कर रखिए. हिकअप्स खुद ब खुद भी कभी कभी बंद हो जाते हैं. और अब मेरा नेक्स्ट स्टेप है कीप योर बेबी अपराइट. पोजीशन बहुत ज़्यादा मैटर करती है. आफ्टर फीडिंग कीप योर बेबी अपराइट फॉर 20 to 30 minutes टू हेल्प इन डाइजेशन. मतलब आफ्टर फीडिंग, फीड करवाने के बाद आप बेबी को 20 to 30 minutes तक अपराइट ही रखिए. उसके ऊपर भी काफ़ी वीडियोस हैं, आप चेक कर सकते हैं. बेबी को अपराइट रखना है, शोल्डर की तरफ रखना है, ताकि उसका जितना भी उसने फीड किया है मिल्क वो अच्छे से डाइजेस्ट हो जाए, कुछ भी अंदर ट्रैप ना रहे, ना एयर, और प्रॉपरली डाइजेस्ट हो जाए और हिकअप्स आने के भी चांसेस ना रहें. Thanks for watching the video. Stay tuned for more videos. Parents, have a nice day with your babies.